Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. So I'm all set to leave from Sangla. Going to Chitkul और यहाँ से 10:45 पर एक बस चलती है जो मैं मिस कर चुका हूँ क्योंकि ऑलरेडी 11 बज चुके हैं. सो आई एम थिंकिंग टू डू अ हिचहाइकिंग जो पहले कभी किया नहीं. जल्दी निकलना चाहता था बट वर्क फ्रॉम हिमाचल सो काम आ गया. अर्ली मॉर्निंग मीटिंग्स. टुडे वी आर गोइंग टू सी चितकुल. And I was fortunate enough to get a 4x4 within minutes, जो कि सांगला से चितकुल की ओर जा रही थी. And the ride cost me just about 60 rupees. और कितने कितने टाइम में चलती रहती है बस सांगला से चितकुल के लिए? बस 11:12 और 1 बजे और ये अपना 5:30 शाम को. और तो 12:30 से पहले कोई बस नहीं मिलती चितकुल से. पहुंचते ही बारिश चालू हो गई. एंड आई गॉट माई डेस्टिनेशन. दैट्स वेयर आई एम स्टेइंग, हॉस्टल. साथ में ऑफिस का फोन. सो दैट्स द हॉस्टल रिसेप्शन एंड आई कैन सी माई नेम देयर. दैट्स द एंट्रेंस एंड द बिल्डिंग ऑफ हॉस्टल चितकुल. द अल्पाइन टेंट्स and a sit-out area. I have seen couples and a group coming in here. So this hostel is no longer only for the college goers or backpackers. I think Chitkul mein it's a good place to stay. If nothing else, it's hygienic. Ensure that you have a power bank with you kyunki yahan par lights bahut jaati hai. So I have been working from Chitkul since last 2-3 ghanton se. I checked the internet speed and as per the test run, it shows that the download speed is about 6.7 Mbps and the upload speed is 2.53 Mbps. It's mentioned it here. Comparatively कम लग रहा है but मैं सुबह से अभी तक 4-5 streams call कर चुका हूँ, window share कर चुका हूँ. It went all smooth, कहीं कोई problem नहीं आई. So I think even from the last village of Himachal, you can easily work. So why not work from Himachal, why not work from Spiti. तो अब काम करते करते भूख लगने लग गई है. एंड अगर आप चितकुल में हो देन आई थिंक द बेस्ट प्लेस टू ईट वुड बी हिंदुस्तान का आखिरी ढाबा एज दे कॉल इट. सो आई एम गोइंग टूवर्ड्स देयर व्हेन आई हैव सम फूड, कैरिंग माई लैपटॉप ताकि अगर कोई कॉल्स हो तो आई कैन ईजिली टेक इट फ्रॉम देयर. So I just had lunch at Hindustan ka Aakri Dhaba. Rajma chawal kadhi and aloo ki sabji. Well, the food was okay, but it's a different feeling when you have it, knowing the fact ki this is the last dhaba of Hindustan. So kaisa lag raha aapko yahan pe Chitkul mein? Abhi to aaye, dekhte hain. Okay. So shaam ke sirf 5 baje, but kafi thand lag rahi hai. I checked the weather, it shows 10 degree, but I think kyunki hawa zyada chal rahi hai, it feels much lower than that. I left now for the checkpost, India-Tibet border ke liye, which is about 3 kilometers away from here. I decided to walk down kyunki jagah hi itni achhi hai ki agar walk nahi kiya to how will you get the feeling of this place. Now look at this formations. This looks like pura carve out kiya hua hai. Nature and its wonders.
हैड बीन ड्रिजलिंग डाउन टाइम एंड अगेन. आई जस्ट होप ये जो मेरा 3 किलोमीटर का वॉक है इसके बीच में ड्रिजल ना करे, बैंड बच जाएगा सर्दी में. बादल तो बहुत हो रहे हैं. इमेजिन एक घर ऐसी जगह. तो 10 मिनट की तेज धूप के बाद में ही कैप उतर गई, जैकेट आराम से लूजन अप हो गई, गर्मी आ चुकी है. भाई ऊपर हो जाना यहाँ के. ये कहाँ से आ रहा है, चेक पोस्ट से ही? नहीं, ये तो चाइना बॉर्डर से. अभी धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि इम्तियाज अली अपनी हर मूवी में पहाड़ों पर क्यों आ जाता है. You see these mountains, the different colored mountains, the snow-capped mountains, green mountains. They are so majestic. You just feel like you are just a tiny particle in the entire universe. और हम अपनी छोटी छोटी tensions को लेकर इतना बड़ा बवाल मचाते. Why? Why not just live the life? Why not just cherish what you got? It's good to ask for more, but it certainly is good to be satisfied with what you have got already. Have some gratitude. So I just spent about half an hour at the checkpost and now I'm going back to Chitkul. Maha photography is not allowed so I could not take it. But काफ़ी देर तक उन लोगों से बात करी, वहाँ दो जवान हमेशा रहते हैं. I got to learn that उस checkpost के 150 किलोमीटर आगे तिब्बत है और उसके आगे चाइना है. उस checkpost के आगे सिर्फ villagers are allowed to go. And no matter कितना भी snowfall हो, ये जो बसपा river है ये freeze नहीं होती है and it's keep on moving. आई लर्न जब हैवी स्नोफॉल होता है तो यहाँ पर रोड्स बंद हो जाती है और ऑल द वे फ्रॉम सांगला JCB आती है रोड को क्लीन अप करने में, विच टेक्स अबाउट 3 to 4 days. एंड ऑल्सो यहाँ पर टावर लगे हुए फॉर इलेक्ट्रिसिटी, बट जब यहाँ हैवी स्नोफॉल होता है देर आर टाइम्स जब टावर गिर जाते हैं और नया टावर लगने में 10 से 15 दिन लग जाते हैं. दीज आर्मी गाइज, दीज आयरन मैन, स्टिल नो मैटर इलेक्ट्रिसिटी हो या नहीं हो, आराम से अपनी ड्यूटी करते हैं. जैसे जैसे आप इन लोगों से ज़्यादा बातें करते हो, रेस्पेक्ट टूवर्ड्स देम इंक्रीजेस. हेड्स ऑफ टू देम, इट्स वे टू कमेंडेबल. जय हिंद. तो वापसी में चितकुल के रास्ते में फाउंड एन अमेजिंग स्पॉट. आई डोंट वांट टू लीव दिस प्लेस विदाउट हैविंग अ कप ऑफ चाय, और आई शुड से विदाउट स्पेंडिंग अबाउट 10-15 मिनट्स. जस्ट लुक एट द रिवर फ्लोइंग आउट हियर. और आपको कई जगह ऐसे ट्रेंड्स मिलेंगे चितकुल में, रेंजिंग फ्रॉम 1500 टू 2500. जोस्टल के भी ट्रेंड्स है, अगर आपको वहाँ रहना है तो वहाँ रह सकते हो, बट ऑफ कोर्स यू कैन नॉट सी द बसपा रिवर फ्रॉम देयर. ऐसी जगह पर रहोगे थोड़ा सा रस्टिक ज़्यादा है, बट यू कैन एन्जॉय द साउंड ऑफ द रिवर फ्लोइंग एनी टाइम. तो चॉइस आपकी है कि आपको थोड़ा बेटर प्लेस चाहिए या आपको रिवर किनारे रहना है. गुड मॉर्निंग फ्रॉम चितकुल. तो कल रात को चेक पोस्ट से लंबी वॉक करके आने के बाद में और कुछ नए दोस्तों के साथ में डिनर करने के बाद आई स्लेप्ट प्रीटी अर्ली. आई जस्ट गॉट अप एंड फीलिंग सुपर फेमिश्ड, सो आई एम गोइंग टूवर्ड्स द लास्ट कैफे ऑफ चितकुल टू हैव समथिंग. आपका नाम क्या है सर? धर्म सिंह नेकी जी. चितकुल कैफे में कब से यहाँ पर हो आप? 2018.
सही। अब बंद कब कब करते हो आप चितकुल में कैफे? सर्दियों में 31 दिसंबर के बाद बंद ही होता है। 31 दिसंबर से लेके मार्च 15 तक। सो दिस इज द ब्रेकफास्ट टाइम। आई गॉट माई ब्रेड ऑमलेट एंड चाय, बट मोर देन बींग एक्साइटेड अबाउट ब्रेकफास्ट, मैं ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस व्यू के लिए। ऐसी जगह पर ब्रेकफास्ट करना एक लग्जरी से कम नहीं है। So when you will visit Zostal Chitkul, you will see two rooms with some interesting names. One is Muri, and there is one more interesting name which I'll show you. So here comes another name, Rashi, and there is a reason why these names have been kept. Rashi aur Muri yahan ki local wines hai jo ki help karti hai villagers ko sardiyon mein protect karne ke liye. Rashi is slightly mild, जो आप नॉर्मल ठंड में पी सकते हो। मुरी समथिंग विच इज बीन सेड इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, और जनरली लोग मुरी तब पीते हैं जब यहाँ पर बर्फ़ गिर रही होती है। सो गिव इट अ शॉट इफ़ यू वॉन्ट टू ट्राई समथिंग लोकल। सो इज़ द लास्ट स्टॉप ऑफ चितकुल, नाउ आई एम गोइंग टू द मंदिर। इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कितना अच्छा मंदिर होगा, मंदिर मंदिर है और जाना बनता है। इधर है मंदिर, ऊपर है। So time has come to leave Chitkul and going back to Sangla, but before leaving there I just decided to have some coffee by the view. My short stay at Chitkul was full of great memories, and it was time to leave for another very beautiful destination of Kinnor, जहाँ से किन्नर कैलाश का व्यू बहुत ही अच्छा दिखता है। और तब तक, इफ यू लाइक माई वीडियो देन प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। डू नॉट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन ईदर फॉर द नोटिफिकेशन ऑफ माई अपकमिंग वीडियोज। आई लुक फॉरवर्ड टू रीड योर व्यूज इन द कॉमेंट सेक्शन। बी रेडी टू विटनेस अ न्यू फेब्यूलस लोकेशन इन माई नेक्स्ट वीडियो, एंड अंटिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। फिर मिलेंगे।